हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो यार इस वीडियो में मैं आप लोगों को Realme 5 और 5 Pro का स्पेसिफिकेशन बताने वाला हूं जो कि लीक होकर आई हुई है। तो यार आप लोग यहां पे जानते हो कि 20 अगस्त को यहां पे फ़ोन लॉन्च होने वाला है और उसमें क्या क्या स्पेसिफिकेशन रहने वाला है आप लोगों को फुल मैं यहां पे बताने वाला हूं। तो चलिए फिर आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार मैं आप लोगों को एक एक करके Realme 5 और 5 Pro का सारा स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। पहले बिल्ड के बारे में बात करेंगे तो Realme 5 में आप लोगों को ग्लास बैक देखने के लिए मिल जाती है, जो कि आप टीजर वीडियो एक लीक हुआ था फ्लिपकार्ट पर, आपने देखा होगा। बैक आप लोगों को ग्लास देखने के लिए मिल जाती है, लेकिन ये वो प्योर ग्लास है या पॉलीकार्बोनेट ग्लास है वो तो लॉन्च होने के बाद ही पता चलेगा। और यहाँ पर आप लोगों को 4 कैमरा देखने के लिए मिल जाती है। तो मैं आगे आप लोगों को कैमरा कितना मेगापिक्सल का है सारे आप लोगों को बताऊँगा। सो बैक आप देख सकते हैं, फिंगरप्रिंट भी आप लोगों को देखने के लिए मिल जाती है। ये Realme 5 का है और Realme 5 Pro का बैक यहाँ पे कंपनी सस्पेंस रखना चाहती है, इसलिए यहाँ पे दोनों फ़ोन का नहीं दिखाया है, उसने सिर्फ एक ही फ़ोन का दिखाया है। ये भी हो सकता है कि आप लोगों को Realme 5 Pro में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने के लिए मिल सकता है, इसीलिए वो कंपनी उसको सस्पेंस रखना चाहती है। शायद इसीलिए Realme 5 Pro का बैक कंपनी ने अभी तक लीक नहीं किया। तो ये आप लोगों को मैंने एक लीक बता दिया है। तो Realme 5 में आप लोगों को 6 इंच का HD+ डिस्प्ले देखने के लिए मिल सकता है और Realme 5 Pro में आप लोगों को 6.39 इंच का फुल HD+ डिस्प्ले देखने के लिए मिल सकता है। और ये भी हो सकता है कि आप लोगों को Realme 5 Pro में AMOLED पैनल भी देखने के लिए मिल सकता है। ये कंपनी अभी तक बताई नहीं है, सिर्फ लीक है, हो सकता है, लेकिन ये सच होगा या क्या होगा लॉन्च के बाद पता चलेगा। तो मैंने जैसे आप लोगों को बता दिया है कि Realme 5 Pro में आप लोगों को AMOLED पैनल और आप लोगों को इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट में भी मिल सकता है। ये लीक कुछ लीक आ रही है, आप लोगों को मिल सकता है और ये श्योर नहीं है लेकिन मिल सकता है। ये आपको लॉन्च होने के बाद पूरा श्योर हो जाएगा। और Realme 5 में आप लोगों को IPS LCD डिस्प्ले देखने के लिए मिल सकता है और ये शायद पक्का हो सकता है IPS LCD, क्योंकि उसका प्राइस रहेगा 10,000 के अंदर, तो शायद हो सकता है IPS LCD डिस्प्ले Realme 5 में। और 5 Pro में आप लोगों को सुपर माफ कीजिए AMOLED पैनल देखने के लिए मिल सकता है। तो Realme 5 में आप लोगों को स्नैपड्रैगन 665 ऑक्टा-कोर प्रोसेसर देखने के लिए मिल सकता है और Realme 5 Pro में आप लोगों को स्नैपड्रैगन 710 का प्रोसेसर या 712 ऐसे कुछ आप लोगों को देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन अभी ये श्योर नहीं है। जितना वो श्योर में आ जाएगा, मतलब जब कंफर्म स्पेसिफिकेशन लीक हो जाएगा, मैं आप लोगों को एक और वीडियो कंफर्म करके बता दूंगा। लेकिन ये सिर्फ लीक के बारे में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि स्नैपड्रैगन 710 या ऐसे कुछ आ सकता है, लेकिन Realme 5 में 665 ये हो सकती है। और आप लोगों को Realme 5 में 16 मेगापिक्सल का रियर कैमरा देखने के लिए मिल जाती है और Realme 5 Pro में 48 मेगापिक्सल का रियर कैमरा देखने के लिए मिल सकता है। ये सब लीक्स है, तो शायद मिल सकता है आप लोगों को। और कुछ लोग बता रहे थे कि Realme 5 Pro में 64 मेगापिक्सल का रियर कैमरा देखने के लिए मिलेगा, लेकिन ये नहीं है। Realme 5 Pro में आप लोगों को 48 मेगापिक्सल का देखने के लिए मिल सकता है। और आप लोगों को दोनों ही फ़ोन में Android Pie देखने के लिए मिल जाएगा। जब आउट ऑफ द बॉक्स यहाँ पे Android Pie देखने के लिए मिल जाएगा और 4000 mAh का बैटरी आप लोगों को देखने के लिए मिल सकता है। और आप लोगों को जैसे मैंने बता दिया कि 20 अगस्त को फ़ोन लॉन्च होने वाला है, तो लॉन्च होने के बाद पूरी स्पेसिफिकेशन लीक हो जाएगी, फिर मैं आप पूरी स्पेसिफिकेशन बता दिया जाएगा जब मैं आप लोगों को दूसरे वीडियो बना के दे दूँगा। और Realme 5 Pro में आप लोग Realme 5 Pro का प्राइस 15K के अंदर आप लोगों को आएगा Realme 5 Pro का, और Realme 5 का प्राइस 10,000 के अंदर आप लोगों को देखने के लिए मिल सकता है। तो Realme 5 Pro 15,000 के अंदर देखने के लिए मिलेगा, मतलब आप लोगों को इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिल सकता है। ये अभी श्योर नहीं है लेकिन मिल सकता है। और Realme 5 भी 10,000 के अंदर आएगा फ़ोन। तो यार फ्लिपकार्ट पर जो फ़ोन टीज हो रहा है अभी, बैक में आप लोगों को 4 लेंस देखने के लिए मिल जाती है। वो 4 लेंस का काम क्या है और क्या क्या लेंस आप लोगों को देखने के लिए मिल जाता है, मैं आप लोगों को एक एक करके बता देता हूँ। तो यार पहला वाला लेंस है प्राइमरी लेंस और दूसरा है अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, तीसरा सुपर माइक्रो लेंस और चौथा है पोर्ट्रेट लेंस। तो आप लोगों को मैं बता देता हूँ चारों लेंस का काम क्या है। तो प्राइमरी लेंस परफेक्ट फॉर लो लाइट पिक्चर्स विद अ लार्जर अपर्चर एंड पिक्सल साइज। तो आप लोगों को यहाँ पे बहुत अच्छा अपर्चर देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पे, जो पहला वाला लेंस आप लोगों को प्राइमरी लेंस में। और दूसरा है यहाँ पे अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस। तो पहला लेंस का एक और काम है कि लो लाइट में आप लोगों को अच्छे फ़ोटो दे सकता है, यहाँ पे जो अभी कंपनी बता रही है। दूसरा अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, यहाँ पे आप लोग ज़्यादा वाइड फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। और सुपर माइक्रो लेंस क्लोज फ़ोटो आप ले सकते हैं। सुपर मैक्रो लेंस जो है ये, तो आप लोग क्लोज फ़ोटो ले सकते हैं इसके मदद से। तो चौथा लेंस है जो पोर्ट्रेट लेंस, आप लोगों को क्लैरिटी और शार्पनेस बेटर देखने के लिए आएगी। ये लेंस आप लोगों को देखने के लिए मिल जाती है।
तो फ़ोटो यहाँ पे नेक्स्ट लेवल आएगी। यहाँ पे लिखा है जो कंपनी ने अभी टीच कर रहा है फ्लिपकार्ट पर। तो देखते हैं क्या स्पेसिफिकेशन आता है। 20 अगस्त को लॉन्च हो रहा है फ़ोन। वहाँ पे मैं आप लोगों को जब भी लॉन्च हो जाएगा पूरे फुल कंफर्म स्पेसिफिकेशन फिर से एक और वीडियो बना के दे दूँगा। तो मैं फिर से बता रहा हूँ, ये स्पेसिफिकेशन मतलब ये स्पेसिफिकेशन जो मैंने अभी तक आप लोगों को बताया है, ये कंफर्म स्पेसिफिकेशन नहीं है, सिर्फ लीक है। तो मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो यार वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर ऐसी ही वीडियो आप लोगों को चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कौन सी फ़ोन के बारे में आप लोगों को जानना है। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाने के लिए बिल्कुल भी ना भूलिए। तो नोटिफिकेशन नहीं जाता है बेल आइकन नहीं दबाने से, तो दबा दीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।